उत्साहित, जब तोता ज़्यादा ही सीख जाए। तोता बार बार डाइट कैसे। मालिक घबराया हुआ, अरे मेरी पोल मत खोलो। तोता और मज़ेदार अंदाज में 3 साल से यही बोल रहे हो। मालिक चेहरा पकड़कर, हाय राइम। फिर शुरू हो गया। मालिक हार मानकर, इस तोते का वाईफाई काटना पड़ेगा और मजाकिया लहजे में सिखाते वक्त संभलना जरूरी है, वरना वही आपकी धुन बना देगा। चुलबुले अंदाज में बताइए, अगर आपका तोता बस एक ही लाइन दोहराए तो वो क्या होगी?